न्यूटन और पैराडाइज लॉस्ट कैंप फायर बुझ चुकी थी हर तरफ घुप अंधेरा था और आसमान सितारों की झिलमिलाहट से मुनवर इस मंजर के शहर में गिरफ्तार मैं और आरकी आमने सामने बैठे थे आरकी बोला ऐसी ही एक रात में उसने कोपरनिकस के दुरुस्त नजरिए की गवाही को देख लिया था मौसी रियाजी और फलकियात के इल्म से आरास्ता गलीलियों ने सोलह सौ सो तैतीसदी ईस्वी में खुद अपने बनाए हुए टेलीस्कोप से मुशाहिदे के बाद कोपरनिकन सोच की हिमायत में दुनिया के दो नजरिए नामी किताब लिखी थी अलमिया यह है कि ताकतवर रजत पसंद सोच ने उसे सतश से नहीं बल्कि अपने ही घर में हब से बेजा से नवाजा था अजियत के खौफ से उसने अपनी बात पर असरार नहीं किया था लेकिन जमीन रजत पसंदी से बेनियाज आज भी सूरज के गिरद गर्दिश में मसरूफ है उधर फ्रांस में ब्लेस पास ने सोलह सौ बयालीस सदी ईस्वी में मैकेनिकल कैलकुलेटर तैयार कर लिया था उसी सदी में फ्रांस के बादशाह लुई ने के आलिशान महलत में बादशाही के उलूही हक का दावा किया था और रूस के बादशाह पीटर द ग्रेट ने भी सोलह सदी ईस्वी में मतलकुलानी का यही जवाब पेश किया था मैंने आरकी को याद दिलाया 1666 सदी ईस्वी में लंदन की कैथेड्रल को शदीद नुकसान पहुंचाया तो सर क्रिस्टोफर रेन ने उसकी तामीर नौ की थी जॉन मिल्टन ने सोलह सौ सदी ईस्वी में अपनी तवील नज्म पैराडाइज लॉस्ट मुकम्मल की थी मेरी जाती राय में उस दौर का इनकलाब आफरी वाक़ सोलह सौ सदी ईस्वी में कशिश शक्ल ऑप्टिक्स और रियाजी में न्यूटन के पेश करदा वसूल और नजरियात हैं जिसने एक ऐसे साइंसी इंकलाब को जन्म दिया कि जो आज तक जारी है वो आइंस्टाइन के मुताबिक नौ इंसानी का जहन तरीन आदमी है यतीमी जिंदगी की मुश्किल और तनहाई उसकी फिक्री सलाहियतों को मान न कर सकी थी अकल पसंदी और इल्म की क़ुत ने उसे और उसके तवसल से इंसानी तहजीब को सरफराज कर दिया था न्यूटन बिलाशुबा मौजूदा साइंसी दुनिया का अहम तरीन किरदार है सोलह सदी ईस्वी में इंग्लैंड के थॉमस सेवरी ने कोयले की कान से पानी निकालने का पंप बनाया जो बिल स्टीम इंजन की ईजाद का सबब बना 1701 सदी ईस्वी में जरअी इनकलाब का सेहरा टिल के बीज बोने की ड्रिल के सर है जिसने सीधी कतारों में फसल उगाना मुमकिन बनाया जारी है वैल्यूवर्सिटी शार